हे गाइस, कैसे हो आप सब। होप करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है प्रीति ऑल इन वन चैनल पर। गाइस, आज मैं लेकर आई हूँ चेहरे की सुंदरता बढ़ाने के लिए रामबाण घरेलू उपाय जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकते हैं। नंबर 1, शहद आपकी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। शहद में जैतून का तेल मिलाकर लगाने से त्वचा में निखार आता है और रूखापन खत्म होता है। नंबर 2, 1 टीस्पून दूध की मलाई में 1 चुटकी हल्दी पाउडर और 1/4 चम्मच गुलाब जल मिलाकर चेहरे पर गोली में मसाज करें, फिर ऐसे ही छोड़ दें। 20 मिनट बाद चेहरा हल्के गुनगुने पानी या ताज़े पानी से धो लें। इसे नियमित रूप से करने से चेहरे का रंग साफ होता है और साथ ही दाग धब्बे भी दूर होने लगते हैं। नंबर 3, आपके चेहरे को चमकदार बनाने का काम करेगा नींबू। नींबू के रस को अपने चेहरे पर थोड़ी देर के लिए रगड़ें और सूखने पर पानी से धो लें। नींबू आपके चेहरे पर होने वाले ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। नंबर 4, पपीता। पपीता जितना सेहत के लिए अच्छा होता है उतना ही हमारे चेहरे के लिए भी अच्छा होता है। पपीते का फेस पैक इस्तेमाल कीजिए, इससे चेहरे पर चमक आएगी। नंबर 5, चेहरे पर चमक लाने के लिए यानी ग्लोइंग स्किन अपनाने के लिए एलोवेरा का भी सहारा ले सकते हैं। एलोवेरा को काटकर उसका पूरा जल निकालकर चेहरे पर लगाएं और सूखने के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। रोज़ाना 1 बार ऐसा करें और फिर देखिए चंद दिनों में ही आपकी स्किन कैसी ग्लो करेगी। नंबर 6, कच्चा दूध। कच्चे दूध में बादाम पीसकर लगाने से चेहरा खिलता है। आपको लगातार इसका सेवन करना होगा। नंबर 7, कच्चे दूध में 2 चम्मच शहद मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से त्वचा नरम और मुलायम हो जाती है। नंबर 8, चेहरे को चमकदार बनाने के लिए घर में कई चीज़ जैसे मौजूद होती हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। उसमें से एक है आलू। जी हाँ, आलू का एक टुकड़ा काटकर अगर नियमित रूप से चेहरे की मसाज की जाए तो सभी दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और स्किन है वो चमकने लगती है। नंबर 9, तुलसी की सिर्फ पूजा ही नहीं होती बल्कि खूबसूरती बढ़ाने में भी ये वाकई ही बहुत ही गुणकारी है। तुलसी के पत्तों को पीस कर लगाने से चेहरे का रंग तो साफ होता ही है, साथ ही स्किन भी ग्लो करने लगती है। नंबर 10, खाना खाने के साथ साथ स्किन को ग्लो देने में भी टमाटर काफ़ी उपयोगी है। इसके लिए टमाटर को मैश करके उसमें थोड़ी सी चीनी या फिर शहद मिक्स करें और चेहरे पर लगाएं। करीब आधे घंटे बाद चेहरा ठंडे पानी से धो लेने से कुछ दिनों ऐसा करने से आपको खुद ही कमाल दिखने लगेगा। नंबर 11, नीम का उपयोग इन्हें सिर्फ फोड़े फिंसियों को ठीक करने में नहीं होता बल्कि चमकती त्वचा के लिए भी यह बहुत ही उपयोगी है। इसके लिए नीम के पत्तों को पीसकर उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाएं और चेहरे पर लगा लेने से चेहरा सूखने के बाद पानी से धो लें। नंबर 12, मसूर की दाल को पीसकर उसका पेस्ट बना लें और फिर उसे शहद के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएं। कुछ देर बाद चेहरा साफ पानी से धो लें। नंबर 13, समुद्री नमक से भी चेहरे का रंग निखारा जा सकता है। इसके लिए आधा चम्मच नमक को थोड़े से शहद में मिलाकर चेहरे पर लगाएं और हल्के हाथ से मसाज करें। 15 मिनट तक चेहरा ऐसे ही रहने दें और फिर गुनगुने पानी से चेहरे को धो लें। नंबर 40, हल्दी और दूध मिक्स करें और उसे पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। कुछ देर यूं ही रहने दें और फिर ठंडे पानी से धो लेने से हर हफ्ते में 2 से 3 बार ऐसा करें। धीरे धीरे चेहरे का रंग गोरा हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर 50, चेहरे का रंग निखारने का सबसे आसान तरीका है। इसके लिए रोजाना थोड़ी देर भाप लेने से साफ तो होगा ही, फेस हल्के हल्के चेहरे पे जो दाग धब्बे होते हैं उसको हटाने के भी बहुत ही फ़ायदे आपको मिलेंगे। एक तो कील मुहासे की परेशानी दूर होगी और दूसरा फ़ायदा ये कि चेहरे की सारी गंदगी गहराई से साफ़ हो जाएगी। नंबर 16, दूध रंग गोरा करने के लिए सबसे ज़्यादा मददगार है, खासकर कच्चे दूध। इसके लिए रुई को कच्चे दूध में भिगोकर चेहरे पर लगाएं और हल्के हल्के हाथ से चेहरे की मालिश करें। रोज़ाना ऐसा करने से कुछ ही दिनों में रंग साफ हो जाएगा।
नेक्स्ट है नंबर 17 अंडे। अंडे में शहद और थोड़ी सी चीनी मिलाकर चेहरे पर लगाएं और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद हल्के हाथ से मसाज करने के बाद गुनगुने पानी से चेहरा धो लेने। ऐसा हफ्ते में 2 या 3 बार करें और फिर कुछ ही वक्त में आपको कमाल दिखने लगेगा। नेक्स्ट नंबर 18 पपीते का गुद्दा निकालकर उसे अच्छी तरह से मैश करें, चेहरे पर लगाएं। रोज़ाना ऐसा करेंगे तो असर आपको बिल्कुल दिखेगा। नंबर 19 दही खाने में स्वाद बढ़ाने के अलावा आपकी सुंदरता में भी इजाफा करती है। इसके लिए दही में नींबू मिलाकर लगाएं। नियमित रूप में ऐसा करने से चेहरा पर चमक आने लगेगी। नंबर 20 एक ज़माना था जब दादी नानी के समय में बॉडी वॉश या साबुन नहीं होते थे। इस समय में बेसन से नहाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। थोड़ा सा बेसन हाथों में लेकर शरीर पर मलते थे और चेहरा भी इस बेसन से धोया जाता था। बेसन त्वचा की परत पर जमी अशुद्धियों को दूर करने में कारगर साबित होता है। नंबर 21 त्वचा को प्राकृतिक रूप से कोमल और चमकदार बनाने के लिए नारियल का तेल लगाया जाता है। नारियल का तेल पूरी तरह प्राकृतिक होता है और इसमें कई तरह के फायदेमंद एसिड होते हैं। इस तेल को रात में सोने से पहले चेहरे पर लगा सकते हैं। ड्राई स्किन के लिए खास तौर से नारियल का तेल फायदेमंद होता है। नंबर 22 संतरे के छिलकों को धूप में अच्छी तरह सुखाकर इसका पाउडर बना लें। फिर इसमें मुल्तानी मिट्टी और बेसन मिलाकर फेस पैक तैयार करें, जिसे 15 मिनट तक चेहरे पर लगाकर रखें। फिर गुनगुना पानी से चेहरे को धो लें। नेक्स्ट नंबर 23 मुल्तानी मिट्टी को रात में पानी में भिगो दें। सुबह इसका पेस्ट बनाकर इसको चेहरे पर लगाएं। सूख जाने तक चेहरे पर ऐसे ही लगा रहने दें। इसके बाद चेहरा पानी से धो लें। चेहरे को टॉवल से साफ करके मॉइस्चराइज़र लगा लें। तो गाइस ये थे कुछ घरेलू ब्यूटी टिप्स, तभी आपको फ़ायदा देंगे जब आप अच्छा खान पान रखेंगे और आप अच्छी नींद को पूरी रखेंगे। तो इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर या घरेलू टिप्स आजमाने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह लें। तो गाइस उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय, टेक केयर गाइस।